हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल। माई सेल्फ संगीता जैन, रिप्रेजेंटिंग शिव ज्योति एजुकेशनल ग्रुप कोटा। टुडे वी विल रिवाइज चैप्टर 12, रेशियो एंड प्रोपोर्शन। स्टूडेंट्स, फर्स्ट यू ओपन योर बुक, पेज नंबर 244 इन योर बुक। नाउ वी विल स्टार्ट चैप्टर 12 ऑफ क्लास 6 मैथ्स। स्टूडेंट्स, वॉट इज रेशियो? रेशियो मीन्स वेन वी कंपेयर टू क्वान्टिटीज इन टर्म ऑफ हाउ मेनी टाइम्स, दिस comparison is known as ratio. It is denoted by symbol semicolon. Ratio को हम कौन से symbol से denote करते हैं? Semicolon से. And this comparison is also compared by division. Suppose we have two numbers, 3:4. It means 3 is divided by 4. So when we compare two quantities by division, we also say this is the ratio. Now students, we take one question. Isha's weight is 25 kilogram and her father's weight is 75 kilogram. How many times father's weight is of Isha's weight? What we do to find the comparison? Isha's weight is 25 kilogram and father's weight is 75 kilogram. How we compare? How many times Isha's weight is less than her father's weight? What we will do? We compare Isha's weight is to father's weight. So this comparison, when we compare these two quantities, we find the ratio of two quantities. So ratio of weight of Isha and her father, 25 kilogram is to 75 kilogram. Now cancel by division, kilogram to kilogram, 25 ones are 25 and 25 threes are 75. So what is the ratio? 1:3 is the ratio of Isha's and father's weight. Now students, we take one question from exercise 12.1. Students, we compare or we find ratio when two quantities in the same unit. यहाँ पर आपने क्या देखा था कि जो वेट था वो किलोग्राम्स में था, इसलिए हमने उन दोनों को क्या किया, ईजिली कंपेयर कर लिया. तो रेशो के लिए जो एक कंडीशन होती है वो क्या होती है कि क्वान्टिटीज़ जिनको आप कंपेयर कर रहे हो, बोथ आर इन द सेम यूनिट, शुड बी इन द सेम यूनिट. नाउ वी विल टेक वन क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज 12.1, क्वेश्चन नंबर 1. देयर आर 20 गर्ल्स एंड 15 बॉयज इन अ क्लास. वॉट इज द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ गर्ल्स टू द नंबर ऑफ बॉयज? एंड बी पार्ट इज, वॉट इज द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ गर्ल्स टू द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन द क्लास? स्टूडेंट्स, वॉट वी विल डू इन दिस क्वेश्चन, वी नो हाउ मेनी गर्ल्स इन द क्लास. तो गर्ल्स आर 20 एंड बॉयज इज इक्वल्स टू 15. फर्स्ट वी फाइंड टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन द क्लास, बिकॉज इन द सेकेंड पार्ट वी यूज दिस टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इज इक्वल्स टू बॉयज और गर्ल्स को आप क्या करोगे, प्लस. नाउ इट इज इक्वल्स टू 35. नाउ ए पार्ट इज, what is the ratio of number of girls to number of boys? What we will write? Ratio of number of girls
2, number of boys. Understood? Now ratio ka symbol kya hota hai? Semicolon. So you write first, how many girls are there? 20 girls and number of boys are 15. Now we find out simplest form of these two quantities. 20 upon 15, simplest form mein convert kar dete hain hum isko. So 4:3 is the ratio girls to boys. Now in the B part, what we will do? What is the ratio of number of girls to total number of students? So how many girls are there? 20, and total number of students are 35. So find the ratio. 20 upon 35, cancel out these two terms. 5 fours are and 5 sevens are. So what is the ratio? 4:7. Understood? How we compare two quantities in the form of ratio? By division. This comparison known as division. Now students, in the next we want to find equivalent ratio. इक्वलेंट रेशियो में आपको क्या करना होता है, जैसे आपने पहले फ्रैक्शंस को फ्रैक्शंस में इक्वलेंट फ्रैक्शंस फाइंड आउट किया था, सेम मेथड वी यूज हियर कि व्हेन वी वांट टू फाइंड आउट इक्वलेंट रेशियो वी मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय द सेम नंबर और डिवाइड बाय द सेम नंबर. आपको पता है उसमें भी आपने क्या किया था इक्वलेंट फ्रैक्शंस को फाइंड करने के लिए, जो आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर था उनको सेम नंबर से हम डिवाइड करते थे या फिर मल्टीप्लाई करते थे. सेम मेथड वी यूज हियर. नाउ क्वेश्चन नंबर 5 फ्रॉम एक्सरसाइज 12.1. क्वेश्चन नंबर 5, दिस इज 15 अपॉन 18 इज इक्वल्स टू डैश upon 6 is equals to 10 upon, आपको ये जो blank places हैं यहाँ पर आपको क्या करना है, equivalent ratio को find करना है. Now look here, we consider first two terms. This is 15 upon 18 is equals to 6. Look here, this is 18 और यहाँ पर smaller quantity है, तो what we will do, it means आपको divide करना है. यदि यहाँ greater होता तो आप क्या करते, multiply करते. Understood? So what we will do here, when we divide 18 by 3 we get 6, and similar number से ही आप numerator को भी divide करोगे तो क्या जाएगा, 5 3 15. So what is the equivalent ratio of 15 upon 18, 5 upon 6. In the next term, we have 10 upon dash. Now, these two quantities are in equal ratio. So, what we will do? Look here, yahan par aapke paas mein 5 hai aur yahan 10 hai. It means, aap kya karoge? Multiply karoge yahan par. So, when we multiply 5 by 2, we get 10. तो अब आपको नंबर यहाँ पर पता चल गया, तो आप डिनोमिनेटर को भी किससे डिवाइड मल्टीप्लाई करोगे, 2 से ही. 6 2 12. अंडरस्टूड? नाउ वी हैव 15 अपॉन 18 इज इक्वल्स टू 5 अपॉन 6 इज इक्वल्स टू 10 अपॉन 12. इन द थर्ड नंबर वी हैव 30 इन डिनोमिनेटर. नाउ 30 आपका डायरेक्टली किसी से भी नहीं आ रहा है, इट मीन्स आप इनमें से किसी नंबर को क्या करोगे, फ्रैक्शन नंबर लेकर के डिवाइड या मल्टीप्लाई करोगे, तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर, 30. तो आपने क्या किया यहाँ पर, इसको 10 अपॉन 4 से मल्टीप्लाई किया. 4 1 4 4 3 12 एंड 3 10 30. तो सेम मैनर में आप क्या करोगे, न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करोगे 10 बाय 4 से. सो वी विल गेट
10 is multiplied by 10 by 4 is equals to 100 by 4. 4 ones are 4, 25 fours are 100. So what is this? This is 25. Understood? How we will find equivalent ratio? आपने देखा डिवाइड सेम नंबर से आप डिवाइड करेंगे तो आपको इक्विवेलेंट रेशियो मिलेगा. सेम नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो इक्विवेलेंट रेशियो मिलेगा. और फ्रैक्शन पार्ट है तो आपको क्या करना है, सेम नंबर से और फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई या डिवाइड करना है टू फाइंड आउट द इक्विवेलेंट रेशियो. होप यू अंडरस्टूड दिस. नाउ स्टूडेंट्स, व्हाट इज प्रोपोर्शन? व्हेन two quantities are in same ratio, that time we say these two quantities are in the same proportion. Proportion mein kya hoga ki we have four terms. Kitni terms hongi aapke paas mein? Four terms hongi. To aap un terms se equivalent ratios find kar sakte ho. If first two ratios are equal to next two ratios, that time we say it two quantities are in same proportion. Suppose we have 4 quantities A, B, C and D. If A is to B is equals to or is in proportion to C is to D. आप इसको कैसे कर सकते हो? A अपॉन B इज इक्वल्स टू C अपॉन D. व्हेन टू क्वांटिटीज आर इन सेम रेशो, सेम रेशो मीन्स इक्वल होना चाहिए, तो हम क्या कह सकते हैं कि दीज टू रेशोज आर इन प्रपोर्शन. दिस इज सिंबल फॉर प्रपोर्शन. आपने सेमी कोलन साइन को इस तरह से लगाया तो ये किसको इंडिकेट करता है? प्रपोर्शन. इन दिस these two quantities, this is first term. ये क्या होगा आपका first term. This is second term. This is third term. And this is fourth term. जो आपकी फर्स्ट और फोर्थ टर्म है मीन्स ए एंड डी, दीज आर एक्सट्रीम टर्म्स. क्या होंगी ये? एक्सट्रीम टर्म्स. एंड मिडिल टर्म्स बी एंड सी आर मिडिल टर्म्स. अंडरस्टूड? तो आप रेशो को सॉरी प्रपोर्शन को फाइंड करने के लिए आप क्या कर सकते हो? ए इंटू डी इज इक्वल्स टू बी इंटू सी. दिस इज ऑल्सो मैथड टू फाइंड द प्रपोर्शन. इफ प्रोडक्ट ऑफ दीज टू क्वांटिटीज मीन्स एक्सट्रीम टर्म का प्रोडक्ट आपका मिडिल टर्म के प्रोडक्ट के इक्वल है, दैट टाइम वी ऑल्सो से दीज आर इन प्रपोर्शन. नाउ वी टेक वन क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज 12.2. Exercise 12.2, question number 1, B part. 121, 9 and 96. Determine if the following are in proportion. क्या बताना है आपको कि these four terms are in proportion or not? तो this is the first term. This is second term, third term and fourth term. And these are the middle terms. ये कौन सी हो गई आपकी? Middle terms. And these two terms are extreme terms. Ratio of proportion, proportion find करने के लिए आप क्या कर सकते हो? फर्स्ट टू क्वांटिटीज का रेशियो फाइंड करें हम. फर्स्ट 33 अपॉन 121.
11 threes are and 11 elevens are. So this is 3:11. First two quantities ka ratio kya aaya aapka 3:11. Now we find the ratio of 9 and 96. Nine upon 96. Both number is divisible by 3. 3 threes are 3 twos are. What is the ratio? 3:32. आप बताओ, both are same or not? यहाँ पर 3:11 है and this is 3:33. So 3:11 is not equals to 3:32. So we say 33 is not in 33:121 is not in proportion to 9:96. Understood? ये proportion में नहीं है क्योंकि इनका जो ratio है वो same नहीं है. Ratio same आता तो हम क्या बोलते हैं कि these quantities are in the proportion. So, this is not in proportion. Understood, students? Now, students, if two quantities are in not in same unit, that time what we will do to find the रेशो कि आपके सेम क्वांटिटी सेम यूनिट्स में नहीं है टू क्वांटिटीज तो आप क्या करोगे. फर्स्ट वी कन्वर्ट क्वांटिटीज इन द सेम यूनिट आफ्टर दैट वी फाइंड द रेशो. सपोज आपके पास में एक क्वांटिटी मिलीलीटर में है और एक क्वांटिटी आपकी लीटर में है तो आप क्या करोगे. जनरली वी कन्वर्ट इनटू स्मॉलर यूनिट. तो लीटर है तो उसको आप किस में कन्वर्ट कर दोगे मिलीलीटर में. आफ्टर दैट वी फाइंड द रेशियो. वी टेक क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज 12.1. क्वेश्चन नंबर 7 डी पार्ट. 500 मिलीलीटर टू 2 liters. Now what we will do? First we convert 2 liter into milliliter. यहाँ पर milliliter है यहाँ liter है तो आप ratio find नहीं कर सकते हो. 1 liter is equals to how many milliliters? 1000 milliliters. So 2 liter is equals to 2 is multiplied by 1000 milliliter. It is equals to 2000 milliliter. Now find the ratio. 500 milliliter is to 2000 milliliter. आपको पता है कि सेम क्वांटिटी में कन्वर्ट करना क्यों ज़रूरी होता है. मैंने अभी आपको बताया था कि हम डिवाइड करते हैं इस कंपैरिजन के लिए मीन्स रेशो फाइंड करने के लिए. आप क्या करते हो डिवाइड करते हो. तो जब आप 500 मिलीलीटर अपॉन 2000 मिलीलीटर करोगे तो ये मिलीलीटर से मिलीलीटर कैंसिल हो जाएगा. आप यदि यहाँ पर मिलीलीटर और यहाँ लीटर कर देते तो वह कैंसिल नहीं होता बिकॉज दे आर इन डिफरेंट यूनिट. अंडरस्टूड? आपको पता है ना कैंसिल हम कब करते हैं जो सेम फैक्टर होता है. तो सेम फैक्टर होता है तो आप कैंसिल करते हो तो यहाँ पर भी आपका सेम यूनिट्स होनी चाहिए तो ही वो कैंसिल होंगे अदरवाइज नहीं होंगे. नाउ कैंसिल आउट. 20 से 20 कैंसिल हो गई. 5 1s are 5, 5 4s are 20. सो वॉट इज द रेशियो? 1:4. Understood? Now students, unitary method. In unitary method what we will do? The method in which first we find the value of one unit and then the value of required number of unit is known as unitary method. Unitary method में हम क्या करते हैं कि आपके पास में ज़्यादा quantities में ही आपका कोई भी ऑब्जेक्ट की वैल्यू गिवन होती है और आपको ज़्यादा क्वांटिटी की ही फाइंड करनी होती है. तो आप कैसे करोगे?
तो आप क्या करोगे, फर्स्ट यू फाइंड वैल्यू ऑफ वन यूनिट, आफ्टर दैट यू फाइंड द रिक्वायर्ड नंबर ऑफ यूनिट्स, वैल्यू ऑफ रिक्वायर्ड नंबर ऑफ यूनिट्स. तो पहले आप डिवाइड करोगे, वन को फाइंड करना है, ज़्यादा का पता है और वन का फाइंड करना है तो डिवाइड करोगे. आफ्टर दैट यू मल्टीप्लाई. वी टेक वन क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज 12.3. क्वेश्चन नंबर 2. एकता अंश रुपीज 3000 इन 10 डेज, हाउ मच विल शी अर्न इन 30 डेज. इसमें क्या पूछा है कि आपके 10 डेज की अर्निंग मीन्स सॉरी एकता की 10 डेज की अर्निंग 3000 रुपीज है, तो उसकी जो 30 डेज की अर्निंग होगी वो कितनी होगी. अब 10 डेज की पता है तो आप पहले 1 डे का फाइंड करोगे और फिर उसके बाद में जो अर्निंग आएगा 10 डेज सॉरी 1 डे का, तो उसको आप 30 से मल्टीप्लाई करोगे. ठीक है, सो राइट द स्टेटमेंट्स लाइक दैट. एकता अंश इन 10 डेज इज इक्वल्स टू रुपीज 3000. और आपको पता है जो भी आपको फाइंड करना होता है वो इक्वल के राइट साइड में आता है हमेशा. अब आपको क्या बताना है कि अर्निंग कितना है, तो रुपीज में आएगा अर्निंग, इसलिए हमने इसको कहाँ पर लिया है, राइट साइड में. अंडरस्टूड? नाउ एकता अर्न्स इन वन डे इज इक्वल्स टू, अब वन डे का फाइंड करना है तो आप डिवाइड करोगे. अब डिवाइड किसे करना है, 3000 को 10 से, बिकॉज दिस इज द अर्निंग ऑफ 10 डेज. 10 से डिवाइड किया तो वन डे की अर्निंग आ जाएगी. आप चाहे तो डिवाइड यहाँ भी कर सकते हैं, और नहीं तो हम नेक्स्ट स्टेप में डिवाइड करेंगे इसको. नाउ एकता अर्न्स इन 30 डेज इज इक्वल्स टू रुपीज 3000 इज डिवाइडेड बाय 10 इज मल्टीप्लाइड बाय 30. 10 से 10 कैंसिल. नाउ मल्टीप्लाई 3000 रुपीज टू 3, दिस इज 1, 2 and 3 0, 3 3 are 9, 9000 रुपीज इज द अर्निंग ऑफ 30 डेज. सो एकता अर्न्स रुपीज 9000. अंडरस्टूड? नाउ स्टूडेंट्स, वी टेक वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज 12.3, क्वेश्चन नंबर 7. कॉस्ट ऑफ 4 dozen बनानास इज रुपीज 180. हाउ मैनी बनानास कैन बी परचेस्ड फॉर रुपीज 90. आपको इसमें क्या करना है, आपको गिवन है 4 dozen बनानास का कॉस्ट, और उसके बाद में आपको बताना है कि 90 रुपीज में कितने बनानास परचेज करेंगे. अब आप क्या करोगे, फर्स्ट वी फाइंड आउट 1 dozen इज इक्वल्स टू हाउ मैनी यूनिट्स. 1 dozen इज इक्वल्स टू 12 यूनिट्स, आपको सबको पता होगा ये तो. ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर 7. अब आपको क्या फाइंड करना है, नंबर ऑफ बनानास. तो नंबर ऑफ बनानास किधर आएगा, राइट साइड में आएगा. अंडरस्टूड? सो नंबर ऑफ बनानास purchased 4 rupees 180 is equals to 4 dozen. Now 4 dozen is equals to how many bananas? 4 into 12 is equals to 48 bananas. In the next statement, number of bananas
purchased for rupees 1 is equals to 48 divided by 180. Number of bananas hai, to yahan par you write here bananas. Now in the next statement, number of bananas purchased for rupees 90 rupees mein aap kitne bananas purchase karoge, to aap kisse multiply karoge isko, 48 upon 180 is multiplied by 90, क्वांटिटी आएगी बनानास की. नाउ कैंसिल आउट, 10 से 10 कैंसिल, 9 वन ज़ा 9, 9 टू ज़ा 18, 2 वन ज़ा 2, 2 टू ज़ा 4 एंड 2 फोर ज़ा 8. सो हाउ मेनी बनानास परचेज इन 90 रुपीज़, 24 बनानास. एंड यू ऑल्सो कन्वर्ट इन यू, इफ़ यू वॉन्ट टू कन्वर्ट इन टू डजन, तो यू डिवाइडेड बाय 12. आप कैसे डिवाइड करोगे इसको, 12 से, 12 वन ज़ा 12, 12 टू ज़ा 22, तो 2 डजन बनानास. सो इन 90 रुपीज टू डजन बनानास can purchase, can be purchased. Hope you understood this revision explanation, students. Keep revising for examination. Have a nice day.